आगे अरे बड़े आगे देखो इनसे क्या करा को नहीं आ यो ये तो माल देखिए एक और सारी होगी गज्जू बाल्टी में। एक और है यो छोटी सी हो मैं तो देखो भाई कोई भी कर लो। एक और आगे येगी एक है कि है आगे देख वो रही हो देख उस साइड पर वो हाथ कर इस वाले बड़े वाले पत्ते के नीचे वो है इस बार इसके नीचे वो आगे यही अंदर जब कर रहा तो 200 रुपए किलो मछली बिक रही हाँ है डाल दिया तो ना रुक दे